एक्सेसरीज मिलती है। इसके साथ एक मिलेगा इसका यूज़र मैनुअल कि इसमें कैसे कैसे फीचर, इसमें फिंगर कैसे ऐड करते हैं, पासवर्ड कैसे बनाते हैं, कैसे इसकी इंस्टॉलेशन करते हैं, वो सारा इसका डायग्राम इसमें दे रखा है। इसमें 2 कार्ड मिलेंगे आपको यूज़ करने के लिए, कार्ड से भी ये अनलॉक होगा। रिमोट मिलेगा इसके साथ, और इसके साथ स्क्रू मिलेंगे जो इसके इंस्टॉलेशन में आपको मदद देंगे। इसका ये सेकंड पार्ट, इसके साथ ये डबल साइड टेप होती है जिससे इंस्टॉलेशन करने होते हैं, और एक होता है मैन, ये अपना गिलास जोड़ रखता है। इसके साथ भी डबल साइड टेप मिलेगा, जो गिलास पे लगता है वो सीसी मिलेगी। चलिए, अब हम आपको इसके इंस्टॉलेशन दिखाते हैं। इसमें क्या होता है, एक तो आप मोबाइल से चार्ज, अगर आपके पास सेल नहीं है या सेल डाउन हो गई है, इमरजेंसी में आपको पावर देना है, तो इस स्लॉट्स में पावर देके आप इसे पावर दे सकते हो, इसके अंदर पावर आ जाएगी। अब इसमें हम सेल लगाते हैं। पावर लगा दिया। पावर जहाँ सेल लगाया है हमने, वहीं पे एक इसका रीसेट बटन भी है, आप देख सकते हैं, ये रीसेट बटन है। इसमें क्या है कि अगर किसी का ऑलरेडी मेनू किसका फिंगर ऐड कर रखा है, या मैं जैसे मेनू के अंदर जाऊंगा, स्टार हैज़, मैं इसके अंदर जा नहीं पा रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैं एडमिन बना हुआ है, या मुझे नहीं पता किसने बनाया होगा। तो अब मैं क्या करता हूँ, इसमें इसे रीसेट करूँगा, इस बटन को प्रेस करके रखूँगा। इसे मैं जैसे ही प्रेस करूँगा, आप देख सकते हैं डिस्प्ले पे काउंटडाउन चल रहा है। ये रिस्टार्ट हो गया है, इंस्टॉलेशन हो गया है। अब ये बिल्कुल फ्रेश हो गया है। जैसे मैं स्टार हैश प्रेस करूँगा, मेनू खुल गया है इसका। चलिए कवर लगाते हैं इसका। अब इसे जैसे कि न्यू फिंगर जब इसमें ऐड करेंगे, तो पहले आपको एडमिन बनाना पड़ेगा, जैसे स्टार हैज़। अब जैसे कि इसमें मैं अपना नॉर्मल अगर यूज़र बनाना चाहूँगा, 2 नंबर पे जाके और 1 नंबर पे जाऊँगा, तो ये मास्टर एडमिनिस्ट्रेशन बोल रहा है, मतलब पहले आपको इसमें एडमिन बनाना होगा। तो फिर बाहर आऊँगा, एडमिन में जाऊँगा, यहाँ फर्स्ट एडमिन बनाऊँगा। एडमिन बनाने के लिए नॉर्मल जो भी आपको पासवर्ड या फिंगर जो भी देना है वो दे सकते हैं आप इसमें। तो 1 2 3 4 5 6 हैज़, ये दोबारा बोल रहा है 1 2 3 4 5 6 हैज़। ये हमारा एडमिन बन गया है। अब ये सेकंड बोल रहा है कि आपको फिर सिर्फ एडमिन बनाना है, तो आप इसके अंदर आप 10 एडमिन इसमें बना सकते हैं। फिर बाहर आएंगे, अब हम यूज़र बनाएंगे, दोबारा अंदर जाएंगे, स्टार हैज़, एडमिन वेरीफाई मांग रहा है 1 2 3 4 5 6 हैज़। अब हम यूज़र बनाएंगे, तो 2 नंबर पे जाएंगे, फिर 1 नंबर पे ऐड यूज़र के लिए बोला, मॉडिफाई ऑपरेटिंग एंड डिलीट करने के लिए अनलॉक इन्फॉर्मेशन। तो इसके अंदर में जैसे कि मुझे रिमोट ऐड करना है, तो मैं रिमोट का बटन प्रेस करके रखूँगा, रिमोट ऐड हो गया है 11 नंबर पे मेरा। अब मैं बाहर आऊँगा, अब चेक करूँगा मैं मेरा रिमोट इसके साथ वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है। ये देख सकते हैं अभी लॉक लगा हुआ है, ये अनलॉक हो गया है, लॉक हो गया। अब मैं इसमें कार्ड ऐड करूँगा, स्टार हैज़ 1 2 3 4 5 6 हैज़। फिर कार्ड के लिए मैं सेम वही सेकंड यूज़र में जाके आपको सब ऐड करना है, पासवर्ड, कार्ड, रिमोट जो भी ऐड करना है उसमें यूज़र में ही जाना होगा आपको। फिर 1 नंबर अनलॉक इन्फॉर्मेशन, मैं कार्ड दिखाऊंगा, सॉरी
ये 12 नंबर पे कार्ड ऐड हो गया मेरा। अब इसको भी मैं बाहर आ जाऊँगा, चेक कराऊँगा कि देखिए कार्ड वर्क कर रहा है नहीं कर रहा। कार्ड से भी मेरा अनलॉक होने लगा। ऐसी दोनों कार्ड आप इसमें ऐड कर लेंगे। अब मैं आपको इसमें दिखाऊंगा कि फिंगर कैसे ऐड करते हैं। फिर यूज़र में जाएंगे, ऐड में जाएंगे, अनलॉक इन्फॉर्मेशन, फिंगर में दिखाऊंगा सेंसर पे। फिंगर ऐड हो गया है। अब मैं जैसे बाहर आऊँगा, अभी जैसे फिंगर आप दिखाओगे तो ये अनलॉक हो जाएगा। देखिए ये अनलॉक हो गया है। अब ये वापस से लॉक हो जाएगा 3 सेकंड के अंदर। ये देखिए ये लॉक हो गया। अब पासवर्ड भी ऐड करने के लिए करना है, फिर सेम यूज़र में जाएंगे, ऐड। अब जो भी आपको पासवर्ड बनाना है 147147 हैज़ 147147 हैज़ अगेन पासवर्ड डाला, ये पासवर्ड बन गया। सेम मैं बाहर आकर फिर चेक करूँगा, 147147 हैज़, ये अपना पासवर्ड से भी अनलॉक हो रहा है, देख सकते हैं आप। ठीक है, ये इसका यूज़र थे। बाकी इसकी मैं सेटिंग्स आपको दिखा देता हूँ। एडमिन डाला, खुल गया। फर्स्ट में आप एडमिन बनाएंगे, डिलीट करेंगे, मॉडिफाई करेंगे, उसका डाटा देख सकते हैं। सेकंड में यूज़र बनाएंगे आप। थर्ड में आपको टाइम सेट करने के लिए फर्स्ट नंबर पे जो भी डेट टाइम आपको सेट करना है वो आप कर सकते हैं। सेकंड में लैंग्वेज चेक कर सकते हैं, वॉइस मोड है इसमें। फर्स्ट आप बढ़ा सकते हैं या कम कर सकते हैं 2 नंबर 8 नंबर से। है से आप इसे साइलेंट या वॉइस इसके साइलेंट करना चाहते हैं, साइलेंट पे क्लोज करेंगे तो ये साइलेंट हो जाएगा, और ओपन पे रखेंगे तो इसकी वॉइस इनेबल हो जाएगी। फिर सेकंड में आप देखेंगे लैंग्वेज है इंग्लिश और चाइनीज़, बाहर आएंगे। फिर थर्ड मोड पे आप जाएंगे तो पहला वैलिडिटी मोड है, जैसे कि इसका सिंगल मोड है या डुअल मोड है, आप इसे चेंज कर सकते हैं। सिंगल मोड मतलब आपको कार्ड या फिंगर रखना है या रिमोट के साथ फिर कार्ड रखना है। जो भी डुअल मोड पे आप वेरिफिकेशन देना चाहते हैं उसे उस पर रखेंगे। अगर ये डबल मोड हो गया, ये सिंगल मोड मतलब सिंगल एक फिंगर दिखाएंगे तो अनलॉक हो जाएगा। सेकंड ओपन मोड, पासेज मोड है कि इसे अगर मैं कोई फंक्शन या पार्टी है इसके डोर को ओपन करके रखना चाहते हैं तो पासेज मोड रख सकते हैं, अगर नहीं तो इसे ऑफ भी कर सकते हैं। थर्ड लॉक मोड, लॉक की सेटिंग आप इसमें कर सकते हैं कितने सेकंड बाद ये अपने आप अनलॉक लॉक हो जाए तो वो आप इसे डाल सकते हैं। डिफ़ॉल्ट 3 रहता है। यही इसका 3 नंबर पे इसकी बेसिक सेटिंग्स थी। बाकी डेटा में आप इसके रिकॉर्ड्स चेक कर सकते हैं। 4 नंबर पे अनलॉक रिकॉर्ड टाइम क्वेरी सेट के साथ आप चेक कर सकते हैं। आईडी नंबर डाल के आप इसकी अनलॉकिंग रिकॉर्ड चेक कर सकते हैं कि एक नंबर आईडी पे कितने बार अनलॉक रिकॉर्ड हुआ। डेटा शीट आप इसकी देख सकते हैं कि कितना इसमें फिंगर कार्ड या रिमोट कितने ऐड करे हैं आपने या पासवर्ड। और थर्ड नंबर पे इसका वर्जन डिटेल है, वो सारा चेक कर सकते हैं आप। यही इसकी पूरी ऑपरेटिंग थी। थैंक यू।